सर ये अरिहंत इंजीनियरिंग मशीन आई हुई है आपके यहाँ, ये मशीन कैसी चली है? अच्छा चली, बहुत बढ़िया चला। इसमें कोई परेशानी, कोई दिक्कत? कोई वैसा तो कुछ भी नहीं लगा। सर इसका प्रोडक्शन कितना निकला है? प्रोडक्शन तो अपने को फॉर आवर 10 क्विंटल तक निकला। 10 कुंटल? 1 टन। 1 टन। और इसमें कुछ दिक्कत है आपको? कुछ भी दिक्कत नहीं है, पूरा इजी मेथड है पूरा। और आपके तरफ से कुछ बोलना चाहते हो आप? बहुत बेस्ट है वो, बेस्ट परफॉर्मेंस है मिशनरी का तो 100% है। ठीक।